दोस्तों ये लड़का अपने जीएफ से आईफोन लेता है और हथौड़े से उसे तोड़ देता है। इसकी जीएफ को बहुत ज्यादा दुख होता है और वो बेचारी फूट फूट कर रोने लगती है। इसके बाद ये लड़का उस टूटे हुए आईफोन में खूब सारा कोलगेट गिरा देता है। वह टूटे हुए आईफोन को जोड़ने लगता है। उसके बाद एक चावल के डिब्बे में आईफोन को रखने लगता है। आगे क्या हुआ इसे जानने से पहले मेरे प्रभु इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जो सब्सक्राइब करे उस बंदे को कभी जिंदगी में दुख ना देना, हमेशा खुश रखना। ये दोनों जब आईफोन को चावल से निकालते हैं तो आईफोन बिल्कुल न्यू हो चुका था और वो दोनों बहुत ही खुश हो चुके थे।